अलाइनमेंट है ना, ये थोड़ा सा हल्का सा कर्वेचर लॉस है सर आपका, ठीक है ना। तो इसकी वजह से यहाँ इस वाले पॉइंट पे जो ये वाला है ना पॉइंट, जोर पड़ता है। हाँ ना, इसी पे प्रेशर पड़ता है, ज़्यादा इसके साथ दिक्कत है। हाँ रिलैक्स, ढीला छोड़ दीजिए। हाँ रिलैक्स, हाँ छोड़ देंगे बिल्कुल भी ढीला। हाँ रिलैक्स, हाँ ढीला छोड़ेंगे। हाँ बहुत बढ़िया। कुछ लगाया क्या आपने? पसीना होता है हाथ में, इस दवा ववा जो दिखाते हैं, कुछ लगाया नहीं। हाँ ये हाथ में, इसमें कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं, बस बैक का वही इशू आ गया। घबराइए भी, आप रिलैक्स हो जाएंगे, छोड़ दीजिए। ठीक है, रिलैक्स छोड़िएगा, ढीला, बहुत बढ़िया। बस देखेंगे हैंड फोल्ड कर पा, कहाँ रहते हो? हम बिछिया में रहते हैं। अच्छा इधर तो मेरा छोड़ेंगे, एक बार और ढीला छोड़िए, अगेन ढीला छोड़ेंगे, छोड़िए, बहुत बढ़िया। गहरी सांस लें, ढीला छोड़े, छोड़े, बहुत बढ़िया। अगेन ढीला छोड़िए, बहुत बढ़िया। एक बार और ढीला छोड़िए, हाँ ठीक है, सीधा हो जाओ, ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स, हाँ ढीला छोड़िएगा, हाँ बहुत बढ़िया, ढीला, बहुत रिलैक्स, ठीक है, ठीक है। मैं तब करवट ले, ढीला छोड़िएगा और रिलैक्स रखिएगा, गहरी सांस लें, ढीला छोड़े, छोड़े, ठीक है, रिलैक्स, पूरी बॉडी ढीली छोड़ेंगे, सांस लें, ढीला छोड़ेंगे, हाँ ठीक है। कुछ महसूस हुआ? थोड़ा सा कुछ पूरी बॉडी खिंच गई, स्पाइन पूरी, ठीक है। थोड़ी सी अपनी जगह से हट गई थी, इसको कितनी भी आप दवा खा लो ना, ये दवा से ठीक होने वाला पड़ेगा, रिलैक्स हो गया ना।